नमस्कार। आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, रिपीटेड कफ एंड कोल्ड। बहुत से पेरेंट्स मेरे पास आते हैं ये कहते हुए कि हमारे बच्चे को डॉक्टर साहब हर महीने खांसी जुकाम होता है। तो आप बिल्कुल भी ना परेशान हो, खांसी जुकाम उनकी कम इम्यूनिटी की वजह से नहीं है, बल्कि एटमॉस्फेयर में मल्टीपल वायरसेस होते हैं जो कि ऐसे इन्फेक्शन कॉज करते हैं। एक बार अगर एक वायरस से इन्फेक्शन होता है तो बच्चे उसके लिए तो इम्यूनिटी डेवलप कर लेते हैं और नेक्स्ट टाइम उससे प्रोटेक्शन मिलेगी उन्हें। लेकिन जो फिर से उन्हें रिपीटेड कफ कोल्ड होते रहते हैं वो दूसरे वायरसेस कॉज करते हैं। तो जितनी बार भी उन्हें खांसी जुकाम या माइल्ड फीवर आता है तो ये एक अच्छा साइन है कि उनकी बॉडी उस वायरस के अगेंस्ट इम्यूनिटी डेवलप कर रही है। तो आप बिल्कुल भी ना घबराएं। फॉर एनी क्वेरीज फील फ्री टू कॉन्टैक्ट।